समुद्र किनारे अगर आपको ये आवाज सुनाई दे तो भाई जितना जल्दी हो सकता है वहाँ से काफी दूर भाग जाना, इससे पहले कि आप किसी खतरनाक समुद्री जीव का शिकार बन जाओ। क्योंकि जब कुछ साइंटिस्ट आर्कटिक ओशन में रिसर्च कर रहे थे तो उन्हें पानी के अंदर से सबसे खतरनाक आवाज सुनाई दी, जिस वजह से समुद्र के आसपास के सभी जीव वहाँ से भाग खड़े हुए। जो आवाज कुछ ऐसी थी। नेक्स्ट, वैसे तो बेलुगा व्हेल्स इंसानों के लिए बिल्कुल भी खतरनाक नहीं होती, पर क्या पता इनका मूड बदल ही जाए और ये आपके ऊपर हमला कर दे। इससे पहले अगर आपको ये आवाज सुनाई दे तो समझ जाना कि ये आपके आसपास ही मौजूद है, क्योंकि इनकी आवाज बिल्कुल इंसानों से मिलती जुलती होती है, जिनमें आप अंतर ही पता नहीं कर पाओगे। जो कुछ ऐसी होती है।